हेलो फ्रेंड, स्टूडेंट हेल्प में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, रेलवे एनटीपीसी भर्ती 2019 के लिए फ्रेंड यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से बिग अपडेट फ्रेंड यहाँ पे निकल के आया है। तो फ्रेंड, इसमें संभावना है कि एनटीपीसी का एग्ज़ाम फ्रेंड यहाँ पे पहले होने वाला है। एनटीपीसी सीबीटी 1 का एग्ज़ाम फ्रेंड यहाँ पे पहले होने वाला है। तो इस नोटिस में सारा चीज़ क्या बताया गया मैं आपको इस वीडियो में आपसे बताने वाला हूँ। तो उससे पहले फ्रेंड आपको अभी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है रेलवे एनटीपीसी आरआरसी ग्रुप डी की पल अपडेट पाने के लिए। चलिए फ्रेंड, नोटिस में फ्रेंड देख लेते हैं क्या क्या आपको बताया गया है। सारा चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड, ये नोटिस आज जारी की गई थी। इसमें बताया गया कि रेलवे मंत्रालय ने परीक्षा संचयन एजेंसी ईसी का बड़े पैमाने पर परीक्षार्थी भर्ती परीक्षाएं आयोजित करने की क्षमता का आकलन करने के लिए प्रस्तुत सत्र का आयोजन किया है। तो फ्रेंड, इसके अंदर और क्या क्या मतलब बताया गया सारा चीज़ मैं आपको पढ़ के फिर बता दे रहा हूँ। तो उसमें लिखा है रेलवे मंत्रालय के रेलवे भर्ती नियंत्रण बोर्ड के रेलवे में बड़े पैमाने भर्ती प्रक्रिया आयोजित करने की क्षमता का आकलन करने के लिए परीक्षा आयोजित करने वाली प्रमुख एजेंसियों का साथ प्रस्तुत का आयोजन किया है। भारतीय रेलवे बड़े पैमाने पर नियुक्त है। इसने 1.5 लाख से अधिक लोगों को रोजगार दिया। मतलब फ्रेंड, जो आपकी रेलवे एएलपी और रेलवे ग्रुप डी की एग्ज़ाम हो गया है और इसमें फ्रेंड आरपीएफ का एग्ज़ाम था। मतलब कि बता रहा है कि यहाँ पे लगभग 1.5 लाख लोगों को रोज़गार दे चुका है। तो फ्रेंड, ये तो यहाँ पे सही है। तो उसके और बाद में इसमें क्या बताता है कि और लगभग इतनी संख्या में लोगों को रोज़गार देने के काम चल रहा है। मतलब कि ये जो आपका ग्रुप डी का चल रहा है, आरआरसी ग्रुप डी और आरआरबी ग्रुप डी, मतलब कि एनटीपीसी और ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम मतलब इसमें कंडक्ट करवाना है अभी आप लोगों का। तो इसमें लिखा है परीक्षाओं में लाखों से अधिक संख्या में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। पिछले साल ऐसे ही एक परीक्षा में लगभग 1.89 करोड़ उम्मीदवारों ने आवेदन किया था। मतलब कि एएलपी फ्रेंड जो हुआ था और उसमें ग्रुप डी उसमें लगभग इतने लोग अप्लाई किए थे। बताया इसमें फ्रेंड नोटिस बताया जा रहा है जो एक रिकॉर्ड है। तो फ्रेंड यहाँ बताया जो एक रिकॉर्ड है। तो नेक्स्ट पेज पे फ्रेंड क्या बताया गया है, इस तरह बड़े पैमाने पर परीक्षाएं सफलतापूर्वक आयोजित करना एक बड़ी चुनौती। इसलिए परीक्षा संचालन एजेंसियों का चयन उनकी साख और क्षमताओं की गहन जांच के बाद किया जाएगा। तो फ्रेंड, जैसे मैं आपको बताया था कि यहाँ पे 24 कंपनियों का हायर किया गया है आपके एग्ज़ाम करवाने के लिए, जिसमें उसको प्रेजेंटेशन देना था। हर कंपनी को फ्रेंड वहाँ पे 10 मिनट दिया गया था अपना प्रेजेंटेशन पेश करने के लिए। तो फ्रेंड, वो कंपनी अपना प्रेजेंटेशन कब तक देंगी? 4 तारीख तक अपना प्रेजेंटेशन प्रस्तुत करके मतलब कि आरआरबी को पेश कर देंगे। जो मतलब कि अच्छा प्रेजेंटेशन फ्रेंड दे पाएगी उसी कंपनी को सौंपा जाएगा पूरा ये जिम्मा। तो ऐसी एजेंसी के चयन बढ़ाने के लिए भारतीय रेलवे ने परीक्षा संचालन एजेंसियों के साथ एक प्रस्तुति सत्र का आयोजन किया है, जिसके लिए अधिसूचना सप्ताह पहले जारी की गई थी। पूरे देश की एजेंसियों ने इसमें भाग लिया। मतलब कि पूरे देश की लगभग 25 एजेंसियों ने फ्रेंड इसमें भाग लिया है। जैसे फ्रेंड मैंने कल एक वीडियो बताया था तो इसके बारे में सारा चीज़ में बात किया था। तो फ्रेंड, यहाँ पे प्रस्तुत के बाद रेलवे भर्ती बोर्ड के चेयरमैन, मतलब कि जो यहाँ पे समिट हुई थी फ्रेंड, वहाँ पे रेलवे भर्ती के चेयरमैन भी मौजूद थे के साथ एक वार्ता सत्र का आयोजन किया गया। बातचीत के आधार पर रेलवे बोर्ड को गैर तकनीकी फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ लिखा है गैर तकनीकी लोकप्रिय श्रेणी, मतलब कि एनटीपीसी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी और विविध श्रेणियों के आने वाले महीनों में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के परिणाम पे लिखा है कि एक सेकंड, परीक्षाओं के आयोजन के लिए परीक्षा संचय एजेंसी के लिए निविदा जारी करने की उम्मीद है। तो फ्रेंड, यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि एनटीपीसी मतलब नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी फ्रेंड यहाँ पे लगभग पहले आपका सीबीटी 1 करवाया जा सकता है। मतलब कि सीबीटी 1 फ्रेंड आपका पहले करवाया जा सकता है एनटीपीसी का। तो फ्रेंड, यहाँ पे आपको साफ साफ लिखा है कि पहले लिखा है गैर तकनीकी लोकप्रिय श्रेणी, मतलब कि इसका मतलब होता है एनटीपीसी। तो फ्रेंड, यहाँ पे एनटीपीसी की आपकी परीक्षा पहले होने की संभावना है। तो सारा चीज़ें फ्रेंड इसमें मैंने बता दिया है। तो फ्रेंड, अगर आपको कोई और भी मतलब कि बात छूटती है तो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो जिसने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए रेलवे एनटीपीसी रेलवे ग्रुप डी की पल अपडेट पाने के लिए। फ्रेंड, वीडियो को हम यहीं पे अंत तक करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।